नमस्कार मित्रों, क्या आप खांसी की समस्या से परेशान हैं? क्या आप दमे में, टीबी में होने वाली खांसी से परेशान हैं और एक बेहतरीन होम्योपैथिक दवाई को ढूंढ रहे हैं? मित्रों, जैसा मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया था, R8 जट्यूसिन जो कि एक कफ सिरप है और किसी भी प्रकार की खांसी में दिया जाता है। गले के ऊपर के भाग में अगर कोई सूजन आ जाती है, उससे उठने वाली खांसी में बहुत कारगर होता है। जो पेशेंट्स सिरप नहीं लेना चाहते हैं, जो डायबिटीज के पेशेंट्स हैं या कुछ लोग सिरप को अवॉइड करते हैं, उनके लिए एक बेहतरीन होम्योपैथिक दवाई, सेम मेडिसिन बट वो ड्रॉप्स की